पड़ोसी, यार तेरे घर में रोज हंसी की आवाज आती है। इस खुशहाल जिंदगी का राज क्या है? आदमी, मेरी बीवी मुझे जूतों से मारती है। लग जाए तो वो हंसती है, ना लगे तो मैं हंसता हूँ। पति, सुबह मुझे जल्दी जगा देना, ना उठूं तो हिला हिला के उठा देना। पत्नी, बस मेरा यही काम रह गया है, रात को भी हिला हिला के उठाऊं और सुबह भी हिला हिला के उठाऊं। अंधा, भाभी लड्डू लो। भाभी नहा रही थी, ये सोचकर कि ये तो अंधा है, बिना कपड़ों के बाहर आकर बोली, ये किस खुशी में? अंधा, मेरी आंखें ठीक हो गई हैं। भाभी बेहोश। पत्नी, मुझे नई साड़ी चाहिए, अम्मा जान से मंगवा दो। पति, गंवार औरत, वो अम्मा जान नहीं, अमाजॉन है। पत्नी, सामने वाले घर में पति पत्नी में कब से झगड़ा हो रहा है, आप एक बार जाइए ना। पति, मैं एक दो बार गया था, उसी का झगड़ा है। पप्पू की पत्नी, देखो जी, काम करते वक्त मेरे को किस विश ना किया करो। तभी काम वाली बोली, मैडम जी अच्छी तरह से समझा दो, मैं तो बोल बोल के थक गई।